टाइम फॉर अमित क्लासेज में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे नेशनल बर्ड्स ऑफ मेजर कंट्रीज। सबसे पहले बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया का बर्ड्स की बात कर लेते हैं अमू। स्वीडन की बात कर लेते हैं आर्म ब्लैक बर्ड। उसके बाद इजिप्ट की बात कर लेते हैं गोल्डन ईगल और स्टेपिस ईगल के नाम से जाना जाता है। भारत की बात कर लेते हैं मोर। उसके बाद जापान की बात कर लेते हैं हरा तितर और उसके बाद बात करते हैं साउथ अफ्रीका की ब्लू क्रेन। उसके बाद म्यांमार की बात कर लेते हैं ग्रे म्यूर तितर हो जाएगा। पाकिस्तान की बात कर लेते हैं चकोर पर्ट्रीज और सिंगापुर की बात कर लेते हैं क्रिम्सन सनबर्ड। श्रीलंका की बात कर लेते हैं सिलोन जंगल फॉल और बात कर लेते हैं नेपाल की हिमालय मोरनाल। आज के लिए इतना ही। तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।